हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल में आप लोग का एक बार फिर से। तो ये मामला है हमारे बिहार एसएससी पंचायत सचिव से रिलेटेड। अब तो टाइपिंग ख़त्म हो चुका है। बहुत लोग का टाइपिंग अच्छा भी गया है, बहुत लोग का ख़राब भी गया है। जिनको उम्मीद था कि मेरा अच्छा जाएगा उनका ख़राब हो गया है, जिनको डाउट था उनका अच्छा चला गया है। तो कई तरह की परेशानियाँ हैं। अब तो कहा जाता है ना, निजी स्वार्थ। तो भाई सब चीज़ का समय होता है। खैर, अब टाइपिंग वाला पोस्ट तो हो चुका है। अब बात रह गया स्टेनोग्राफी टेस्ट का भी मामला क्लोज होने वाला है, क्योंकि उसका स्टेनोग्राफी टेस्ट होने वाला है 29 और 30 जुलाई को। तो निश्चित है कि एलडीसी पोस्ट के लिए टाइपिंग लिया जा रहा है, आशु लिपिक पोस्ट के लिए स्टेनोग्राफी लिया जा रहा है। लेकिन पंचायत सचिव पोस्ट के लिए क्या लिया जाएगा? पंचायत सचिव के लिए क्या टाइपिंग ही कंसीडर किया जाएगा? तो फिर एलडीसी पंचायत सचिव में कोई अंतर नहीं रह जाएगा। अगर टाइपिंग ही से सब में काम चल जाता तो स्टेनोग्राफी में स्टेनोग्राफी लेने का ज़रूरत नहीं पड़ता, टाइपिंग से ही काम चला लेना चाहिए। लेकिन पंचायत सचिव में जब भी होता है तो एमएस ऑफिस होता है। अभी तक जहाँ भी एग्ज़ाम हुए हैं तो कहीं नेसेसरी है, कहीं इसेंशियल है। मतलब नेसेसरी या इसेंशियल है कहीं, तो कहीं वनली डिजायरेबल है। तो हमारे बिहार एसएससी में सबको पता है कि वांछनीय योग्यता है, और नियमावली भी वही कहता है कि आप ज्ञान नहीं रखते हो तब भी आप परीक्षा में बैठ सकते हैं। लेकिन ज्ञान का तो टेस्ट लिया ही नहीं गया, तो आयोग को पता कैसे चलेगा कि हमारे पास ज्ञान है कि नहीं है? तो विकल्प के आधार पर आगे बढ़ेगा। तो इसका क्या महत्व है? वांछित योग्यता, इसेंशियल योग्यता। अब जिनका अब निजी स्वार्थ के तहत एक बात हम ये भी बता देते हैं कि जिनका टाइपिंग अच्छा गया है वो हवा में उड़ रहे हैं कि पंचायत सचिव में भी इसेंशियल करवा लिया जाए किसी तरह से। तो ऐसा वैसा करने से कुछ नहीं होगा, जो नियम है वही होगा। हाँ, टाइपिंग वाले में आयोग की मनमानी के कारण हम लोग को स्पीड के साथ टेस्ट देना पड़ गया। लेकिन ज़्यादा नहीं, हमारे साथ 1000 कैंडिडेट भी आ जाते तो वो भी विदाउट स्पीड हो जाता। जहाँ रिक्वायर्ड था वहीं करते हम। लेकिन जो वीडियो देख रहे हैं वो खुद समझें कि हमारे साथ कितने लोग तैयार थे इस मामला को मुहिम चलाने के लिए। कोर्ट में मुश्किल 20 से 25 लोग ही सामने आ रहे थे। लेकिन भाई 52,000 में अगर 1000 का भी साथ नहीं मिलेगा तो बेकार था मुहिम चलाना। ठीक है, इसलिए उसमें हम लोग पीछे रह गए। लेकिन पंचायत सचिव में क्या है, अब तो सबको खुद ही पता चलेगा कि इसेंशियल को अगर नेसेसरी, अरे डिजायरेबल को अगर नेसेसरी करेगा तो क्या प्रभाव पड़ेगा। लेकिन ऐसा नहीं है, ऐसा हम जजमेंट एक दिखा रहे हैं। ये जजमेंट है कलकत्ता हाई कोर्ट का, जिसमें ऐसा ही कुछ मामला था। एक वैकेंसी आया था, तो वैकेंसी में ही लिखा गया था कि एसेंशियल क्वालिफिकेशन और डिजायरेबल क्वालिफिकेशन। तो कैंडिडेट के पास जो है, यहाँ देखिए, यहाँ लिखा हुआ है, परसुएंट टू द एडवर्टाइजमेंट मेड बाय द सेंट्रल स्कूल सर्विस कमीशन हैड अप्लाइड फॉर बीइंग अपॉइंटेड इन पोस्ट ऑफ असिस्टेंट टीचर इन वर्क एजुकेशन, पास्ट सब्जेक्ट इन 8th रीजनल सिलेक्शन टेस्ट 2007। ठीक है, द सैड रिस्पोंडेंट पार्टिसिपेटेड इन द सिलेक्शन प्रोसेस, ही ऑब्टेन्ड 62.5 मार्क्स आउट ऑफ 95। फिर है, Thou the last general candidates having BA degree who have obtained 59.5 marks out of 95 marks in the written test was allowed to appear in the personality test। मतलब 59.5 नंबर वालों को पर्सनालिटी टेस्ट के लिए बुलाया गया। However, the authorities refused to allow the respondent to participate in the personality test। यानी कि जो 62.5 लाया था उसको रिफ्यूज कर दिया गया। फिर क्या है, टेस्ट ऑन द ग्राउंड दैट प्रेफरेंस वाज गिवन टू द ट्रेंड कैंडिडेट्स हैविंग बीएड डिग्री। मतलब उसमें 2 क्वालिफिकेशन था, एक था डिजायरेबल, एक था इसेंशियल। ये देखिए उसका नियमावली है वेस्ट बंगाल का। जैसे बिहार में नियमावली हुआ करता था उसी तरह से ये वेस्ट बंगाल के गजट में प्रकाशित है। देख सकते हैं कलकत्ता गजट। यहाँ देखिए वो चीज़ें हम आपको दिखा रहे हैं कि फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन वहाँ लगाया गया था। आगे पेज में है, आ रहा है। ये है दूसरा टीचर की बहाली है, ये यहाँ पर आ जाएगा। अब ये है, हाँ ये देखिए, असिस्टेंट टीचर फॉर द पोस्ट ऑफ वर्क एजुकेशन स्कूल एंड मदरसा। वहीं इस जजमेंट में भी है, यहाँ देख सकते हैं हम लोग, अप्लाइड फॉर द अपॉइंटेड पोस्ट असिस्टेंट टीचर इन वर्क एजुकेशन।
वहीं पोस्ट का इसका देखिए नियमावली में इसेंशियल में क्या क्या था। बैचलर डिग्री इन जनरल स्ट्रीम इन आर्ट्स साइंस कॉमर्स फ्रॉम यूजीसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी विथ पोस्ट ग्रेजुएट बेसिक ट्रेनिंग ऑफ वर्क एजुकेशन एज ए सब्जेक्ट इन बैचलर ऑफ डिग्री बैचलर ऑफ एजुकेशन इन रेगुलर कोर्स फ्रॉम ए टीचर्स ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन दिल्ली रिकॉग्नाइज्ड बाई NCTE। कई तरह क्वालिफिकेशन था, यहाँ पर बैचलर डिग्री मांगा था, इसमें जनरल स्ट्रीम इन आर्ट साइंस एंड कॉमर्स फ्रॉम यूजीसी विथ पोस्ट ग्रेजुएट बेसिक ट्रेनिंग और वर्क एजुकेशन एज ए सब्जेक्ट इन बैचलर ऑफ एजुकेशन इन रेगुलर कोर्स फ्रॉम ए। उसी तरह से कुछ ये भी ऐसा ही था, कुछ ये सब इसेंशियल में आ रहे थे। देखिए सब इसेंशियल में आ रहे हैं। उसके बाद डिजायरेबल लगा दिया था कि डिग्री इन बैचलर ऑफ ट्रेनिंग या बैचलर ऑफ एजुकेशन या पोस्ट ग्रेजुएट बेसिक ट्रेनिंग फ्रॉम एनी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और एनी ट्रेनिंग रिकॉग्नाइज्ड बाय द स्टेट गवर्नमेंट एज इक्विवेलेंट टू बैचलर ऑफ ट्रेनिंग या बैचलर ऑफ एजुकेशन। मतलब बैचलर ऑफ एजुकेशन का मतलब होता है बीएड, यही है। फिर देखिए डिजायरेबल में था बीएड, बैचलर ऑफ एजुकेशन, ये जो दिखाई दे रहा है ना बैचलर ऑफ एजुकेशन, ये डिजायरेबल में था, जबकि ऊपर में ऐसा कुछ नहीं था। देखिए यहाँ पर सिर्फ बैचलर डिग्री मांगा गया है जनरल स्ट्रीम में, और क्या देखिए यहाँ कहीं बीएड वगैरह नहीं है। बैचलर डिग्री इन जनरल स्ट्रीम इन आर्ट्स साइंस कॉमर्स फ्रॉम ए यूजीसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी विथ पोस्ट ग्रेजुएट बेसिक ट्रेनिंग और वर्क एजुकेशन एज ए सब्जेक्ट इन बैचलर ऑफ एजुकेशन इन रेगुलर कोर्स फ्रॉम ए टीचर्स ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन दिल्ली रिकॉग्नाइज्ड बाय द नेशनल काउंसिल फॉर टीचर एजुकेशन। तो जो कैंडिडेट रिस्पोंडेंट थे इनके पास ये क्वालिफिकेशन था, लेकिन ये डिजायरेबल क्वालिफिकेशन नहीं था। जो पेटिशनर बने थे यानी जो केस किए थे, ये वाला इनके पास नहीं था। ये देखिए डिजायरेबल में, जैसा यहाँ पेपर कटिंग भी आप लोग बहुत पहले देखे ही होंगे, उसको एक बार फिर से हम दिखा देना चाहते हैं। यहाँ लिखा हुआ था अनिवार्य योग्यता के आधार पर ही होनी चाहिए चयन परीक्षा। चयन परीक्षा भर्ती विज्ञापन में दी गई अनिवार्य योग्यता के आधार पर ही होनी चाहिए। लिखित परीक्षा और साक्षात्कार दोनों में उम्मीदवारों के बराबरी के अंक होने पर ही वांछित योग्यता को प्राथमिकता दी जा सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने कलकत्ता हाई कोर्ट और अपने पूर्व फैसलों में दी गई इस व्यवस्था पर मुहर लगाते हुए पश्चिम बंगाल सेंट्रल स्कूल सर्विस कमीशन की याचिका खारिज कर दी है। न्यायमूर्ति एस ए बोबडे और न्यायमूर्ति एन नागेश्वर राव की पीठ ने सर्विस कमीशन की याचिका खारिज करते हुए हाई कोर्ट के फैसले पर अमल करने के लिए 1 माह का वक्त दिया है। मामले में 2007 में सेंट्रल स्कूल में सहायक शिक्षकों की भर्ती का विज्ञापन निकला था। लिखित परीक्षा और साक्षात्कार होना था। अनिवार्य योग्यता स्नातक डिग्री थी। ठीक है, देखिए तो मुस्तकीन अली खान, यहाँ देखिए मुस्तकीन अली खान है, यहाँ पेटिशनर थे। मुस्तकीन अली खान है यहाँ पर पेटिशनर, आप लोग देख सकते हैं। खान ने आवेदन किया और लिखित परीक्षा में 62.5 अभी हम डिस्कस किए हैं जजमेंट में अर्जित किए, लेकिन उन्हें साक्षात्कार को नहीं बुलाया गया। जबकि सामान्य श्रेणी में जिन्हें साक्षात्कार के लिए बुलाया गया था उनका 59.5 अंक थे मिनिमम कट ऑफ। उसके पास बीएड की डिग्री थी। मुस्तकीन बीएससी ऑनर्स और एमएससी थे। देखिए ये यही बात हो गया। यहाँ पर कह रहा है इसेंशियल क्वालिफिकेशन में बैचलर डिग्री यहाँ तक विथ पोस्ट ग्रेजुएट बेसिक ट्रेनिंग ऑफ वर्क एजुकेशन एज ए सब्जेक्ट। तो पोस्ट ग्रेजुएट वहीं एमएससी हो गया। यहाँ देखिए वहीं पेपर में लिखा हुआ है। तो मुस्तकीन के पास बीएससी ऑनर्स और एमएससी थे और वहीं कह भी रहा है कि डिग्री होना चाहिए विथ पोस्ट ग्रेजुएट बेसिक ट्रेनिंग और वर्क एजुकेशन एज ए सब्जेक्ट इन बैचलर ऑफ एजुकेशन इन रेगुलर कोर्स फ्रॉम ए टीचर्स ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन दिल्ली रिकॉग्नाइज्ड बाय द। मतलब ये पोस्ट ग्रेजुएट और बीएड थे, यानी कि जो ये हो गया इसेंशियल, लेकिन इनके पास बीएड की डिग्री नहीं थी जैसा ये डिजायरेबल में यहाँ बताया गया है। डिग्री इन बैचलर ऑफ ट्रेनिंग या बैचलर ऑफ एजुकेशन या पोस्ट ग्रेजुएट बेसिक ट्रेनिंग फ्रॉम एनी रिकॉग्निशन यूनिवर्सिटी और एनी ट्रेनिंग रिकॉग्नाइज्ड बाय द स्टेट गवर्नमेंट इक्विवेलेंट टू बैचलर ऑफ ट्रेनिंग। मतलब यहाँ बैचलर ऑफ एजुकेशन का स्पेशली बोला गया है, लेकिन यहाँ पर इसेंशियल में वैसा कुछ नहीं बोला गया था। ठीक है, तो वही था, इनके पास नहीं थी। बीएससी ऑनर्स और एमएससी थे लेकिन बीएड नहीं थी। साक्षात्कार में नहीं बुलाए जाने पर मुस्तकीन ने कलकत्ता हाई कोर्ट में रिट दाखिल की। हाई कोर्ट की एकल पीठ ने उसे साक्षात्कार के लिए बुलाने का आदेश दिया।
आयोग ने एकल पीठ के फैसले को खंडपीठ में चुनौती दी, लेकिन खंडपीठ ने भी याचिका खारिज कर दी। यानी पहले तो सिंगल बेंच में मामला गया, वहाँ भी कैंडिडेट जीत गए, डबल बेंच में भी जीत गए। आयोग का कहना था कि परीक्षा में कम अंक अर्जित करने के बावजूद दूसरे उम्मीदवार के पास बीएड की डिग्री थी। मुस्तकीन के वकील राजकुमार गुप्ता का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट अपने पूर्व के 3 फैसलों में व्यवस्था दे चुका है कि अगर पूरी चयन प्रक्रिया साक्षात्कार तक सभी में बराबरी के अंक हों तभी मतलब यहाँ छूट गया वांछित योग्यता को जुड़ा जा सकता है। और ये जजमेंट आपके सामने रहा, ऐसा नहीं था कि मनगढ़ंत बातें हैं, जजमेंट। और इसी जजमेंट को वहीं से क्या कहा जाता है, वेस्ट बंगाल सर्विस स्कूल कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया। तो सुप्रीम कोर्ट भी बोला है कलकत्ता हाई कोर्ट का ये जो जजमेंट आप लोग देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, इसी पर अमल करने के लिए कहा है। यानी कि ये एक तरह का सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट हो गया, क्योंकि वह कलकत्ता हाई कोर्ट के डबल बेंच को जजमेंट को सही ठहरा दिया। और डायरेक्ट जजमेंट का वो पॉइंट भी हम दिखा देते हैं जहाँ लिखा हुआ है। यहाँ देखिए, यहाँ लिखा हुआ है, सिंस रूल 7 मैंडेट दैट द सिलेक्शन टू बी द पोस्ट ऑफ टीचर शैल बी ऑन द बेसिस ऑफ रिजल्ट of the written examination and personality test as well as the marks obtained after evaluation of qualification, and as it is clear that the marks obtained in the personality test have to be added for the purpose of selection, the action of the authority is not calling for respondent to interview was illegal in view of rule 7 applying provision to rule 4 and its preferring candidate having desirable qualification was not warranted. Had marks obtained by the candidates been equal, Rule 4 would have been applicable. In that evidence, preference should have been given to the candidate having desirable qualification. यानी कि यहाँ सीधे कहना है कि जब इक्वल मार्क्स होगा ना तभी डिजायरेबल को देखा जा सकता है। तो ये जजमेंट रहा और विभिन्न तरह के फैसलों में आया हुआ है, जितना हम डिस्कस करना नहीं चाहते हैं। कई तरह के मामले में जैसा पेपर कटिंग में लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट भी कई बार ऐसा डिसीजन दे सकता है, लेकिन हाँ इसके लिए संघर्ष करना पड़ेगा, ये बैठे बैठे नहीं होता है। और कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो आंदोलन से नहीं कोर्ट मामला से सुधरती है। अगर आंदोलन से सुधर जाता तो इस कैंडिडेट को चक्कर नहीं लगाना पड़ता कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट तक। तो वही है कि भाई नौकरी का सवाल है तो इसके लिए तो कुछ भी करना पड़ जाएगा। टाइपिंग पोस्ट में हम मानते हैं बहुत लोग का चाहते थे कि मामला आगे न बढ़े निजी स्वार्थ के कारण या जो भी हो, लेकिन अब जो लोग फेल हो गए हैं वो खुद अब समझ रहे होंगे कि शायद उस मुहिम को आगे बढ़ा लिया जाता तो अच्छा रहता। तो आप लोग जजमेंट देखें, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर देखें तो उसमें साफ है, और नियमावली भी देखें कि नियमावली में क्या है। नियमावली में रूल रेगुलेशन भी है जो यहाँ पर जजमेंट में भी लिखा हुआ है। तो सिलेक्शन का रूल भी है कई तरह का, इसमें कोई शक नहीं। तो आप लोग समझ गए होंगे कि हल्ला करने से नहीं होगा कि इसेंशियल हो जाएगा, ये हो जाएगा, एक बार मामला कोर्ट में जाएगा तो सब सुधर जाएगा। लेकिन हाँ इसके लिए मुहिम चलाना होगा, समय देना होगा। अब बहुत लोग निजी स्वार्थ के कारण ज़्यादा समय न हो, जल्द से जल्द जैसे भी हो जाए, तब वो जो टाइपिंग फेल किए उन्हीं को पता चल रहा होगा कि जैसे तैसे करने का क्या नतीजा होता है। और आयोग ने भी चालाकी किया। एक बात मैं बताना चाहता हूँ कि जो 11 तारीख को एडमिट कार्ड दिया गया, 13 को परीक्षा था, बिना किसी हो हंगामा के एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया, जबकि 8 तारीख के पीडीएफ में बताया गया था कि मुख्य परीक्षा को लेकर जाना है। और 3 ही दिन बाद कैसे मूड बदल जाता है आयोग का। और लड़का यहाँ 10 बार आंदोलन किया होगा कि टाइपिंग टेस्ट का स्पीड बता दीजिए, आयोग को उस समय नहीं बता गया। ये सब गेम है, आप लोग समझिए। तो आप लोग इसेंशियल का समझ चुके हैं, आप लोग जजमेंट भी देखें, नियमावली भी देखें, आयोग का अपना कलकत्ता का जो हम रेफरेंस दिखाए हैं वहाँ आयोग का क्या स्टैंड था, स्टूडेंट का क्या स्टैंड था। सीधा बात है, मार्क्स अगर 2 कैंडिडेट का टैली करेगा तभी वांछित योग्यता के विकल्प को देखा जाएगा। वांछित योग्यता उसका है, मुख्य रूप से है टाइपिंग पोस्ट में। जैसे टाइपिंग पोस्ट का क्या था, 2 था, कंप्यूटर टंकन तथा कंप्यूटर संचालन। तो कंप्यूटर संचालन को अनदेखी करते हुए कंप्यूटर टंकन को वरीयता दिया जा रहा है। स्टेनोग्राफी में भी कई तरह का है, टंकन भी है, आंसू लेखन भी है, कंप्यूटर दक्षता भी है, लेकिन पोस्ट है आंसू लेखन का तो आंसू लेखन उसके लिए लिया जा रहा है, कंप्यूटर दक्षता उसके लिए नहीं लिया जाएगा। वही पंचायत सचिव के लिए कंप्यूटर पर टंकन तथा MS ऑफिस ज्ञान है, तो यहाँ पर MS ऑफिस। तो टेस्ट तो लिया नहीं गया है, तो जो विकल्प में जो यस किए होंगे, क्योंकि आयोग प्रत्येक विकल्प को अच्छा तरह से यूज किया है। हिंदी अंग्रेजी टंकन कंप्यूटर टंकन का यूज कर चुका है, श्रुति लेखन का यूज कर चुका है, आंसू लेखन का यूज 29-30 जुलाई में करेगा। अब कंप्यूटर दक्षता का यूज कहाँ करेगा अब आप लोग को पता ही है। तो वही है, मार्क्स 2 स्टूडेंट का टैली कर जाएगा तभी इसको देखा जाएगा। अगर और भी कुछ इस पर विशेष बात बताना होगा तो अलग से वीडियो लेकर मैं आ जाऊँगा,
लेकिन फ़िलहाल कोर्ट जजमेंट आप लोग देखें, विज्ञापन तो वही होगा जो नियमावली में लिखा है, और आयोग का क्या स्टैंड रहा है, स्टूडेंट का कैसे जीत हुआ, यही बात है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। जो लोग भ्रम फैला रहे हैं वो पता चल जाएगा उन लोग को भी, और चैनल पर पहली बार हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते हुए लाइक भी कर दीजिए। धन्यवाद।